भैया ये वीडियो बना लेता हूँ। हाँ 27 लाख लोग जुड़े हैं मुझसे अच्छा इंस्टा पे और 27,000 लोग जुड़े हैं यूट्यूब पर। वीडियो आप पढ़े डालना पड़ता है। मशीनरी काम बहुत अच्छा रहता है, दाल में कोई दिक्कत नहीं आती। कोई व्यक्ति कम से कम 5-10 लाख की मशीन लेके बैठा है। भैया कह रहे यार चलते नहीं कोई मतलब रिस्की काम होता है, फैमिली का साथ तो दिक्कत हो जाती है। कभी कभी का मूड बन जाता है तेज चलाने का, वहाँ पे थोड़ी देर धक धक करने लगता है यार फटाया। पहले तक मैं बहुत कम गाड़ी तेज चलाता हूँ, तो कभी कभी के तो स्लो चल रहे हैं और कोई क्रॉस कर दी फिर क्रॉस कर दी बेटे तो अरे यार थोड़ा पड़े बस अब इस बड़ी गाड़ी का किधर अल्टो वाली क्रॉस कर रहा है। अब लोग अजीब तो लगता है। हाँ नहीं चले ना, जो टायर 1500 का आता था ना 22 का, पहले डलवाए थे मैंने 1.5 साल पहले, तो 5500 के डले थे। अच्छा दोनों अब कितने की? अब ये 9400 मतलब डबल रेट बढ़ गया। कंपनी MRP को एक है, एक का रेट कम है, MRP का पूरा रेट ज़्यादा है। MRP थोड़ा ठीक है, रेट क्या होता है। और जो ये डलेगी ये मोदी स्टोर कंपनी के ही अपोलो।